तो चलिए शुरू करते हैं। तृतीय सर्ग रश्मि रथी का रामधारी सिंह दिनकर जी द्वारा लिखा गया। हो गया पूर्ण अज्ञातवास, पांडव लौटे वन से साहस, पावक में कनक सदृश तप कर वीरत्व लिए कुछ और प्रखर, नस नस में तेज प्रभा लिए कुछ और नया उत्साह लिए। सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है, शूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते, विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं, मुख से ना कभी उफ कहते, संकट का चरण ना गहते, जो आ पड़ता सब सहते, उद्योग निरत नित में रहते। शूलों का मूल नसाने को बड़ खुद विपत्ति पर छाने को, है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके वीर नर के मग में। खमठोक ठेलता है जब नर पर्वत के जाते पांव उखड़, मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है। गुण बड़े एक से एक प्रखर है, छिपे मानवों के भीतर, मेहंदी में जैसे लाली हो वर्तिका बीच उजियाली हो। बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं वो पाता है, पिसा जाता जब इक्षुदंड, झरती रस की धारा अखंड, मेहंदी जब सहती है प्रहार, बनती ललनाओं का सिंगार। जब फूल पिरोए जाते हैं हम उनको गले लगाते हैं, वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ, अतुलित यश क्रेता कौन हुआ, नवधर्म प्रणेता कौन हुआ, जिसने ना कभी आराम किया विघ्नों में रहकर नाम किया। जब विघ्न सामने आते हैं सोते से हमें जगाते हैं, मन को मरोड़ते हैं पल पल, तन को झंझोड़ते हैं पल पल, सतपथ की ओर लगा कर ही जाते हैं हमें जगा कर ही। वाटिका और वन एक नहीं, आराम और रण एक नहीं, वर्षा अंधड़ आतप अखंड, पौरुष कहें साधन प्रचंड। वन में प्रसून तो खिलते हैं, बागों में शाल न मिलते हैं, कंकरिया जिनकी तेज सुघर छाया देता केवल अंबर, विपदाएं दूध पिलाती है, लोरियां आंधियां सुनाती हैं, जो लाक्षागृह में जलते हैं वे ही सुरमा निकलते हैं। बढ़कर विपत्तियों पर छा जा मेरे किशोर मेरे ताजा, जीवन का रस छाने दे, तन को पत्थर बन जाने दे, तू स्वयं देश भयकारी है, क्या कर सकता चिंगारी है। ध्यान से। वर्षों तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चूम चूम, सह धूप घाम पानी पत्थर, पांडव आए कुछ और निखर, सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखें आगे क्या होता है। मैत्री की राह बताने को, सबको सुमर पिलाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर लाए, पांडव का संदेशा लाए। दो न्याय अगर तो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम, हम वही खुशी से खाएंगे, परिजन परसी ना उठाएंगे। दुर्योधन वो भी दे ना सका, आशीष समाज की ले ना सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असाध्य साधने चला। जब नाश मनुष्य पर छाता है पहले विवेक मर जाता है, हरि ने भीषण हुंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया, डगमग डगमग दिग्गज बोले, भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर बढ़ाकर साथ मुझे, हा हा दुर्योधन बांध मुझे, ये देख गगन मुझ में लय है, ये देख पवन मुझ में लय है, मुझ में विलीन झंकार सकल, मुझ में लय है संसार सकल, अमृत फूलता है मुझ में, संहार झूलता है मुझ में। उद्याचल मेरा दीप्त भार, भूमंडल वक्षस्थल विशाल, भुज परिधि वन को घेरे है, मैनाक मेरु पग मेरे है, दिखते जो ग्रह नक्षत्र दिगर सब है मेरे मुख के अंदर, दृघ हो तो दृश्य कांड देख, मुझ में सारा ब्रह्मांड देख, चर अचर जीव जग, क्षर अक्षर नश्वर मनुष्य, सुर जाति अमर, शत कोटि सूर्य, शत कोटि चंद्र, शत कोटि सरित, शत कोटि सरित सर सिंधु मंद्र, शतकोटि विष्णु ब्रह्मा महेश, शतकोटि विष्णु जलपति धनेश, शतकोटि रुद्र, शतकोटि काल, शतकोटि दंडधर लोकपाल। जंजीर बढ़ाकर साधने, हाँ हाँ दुर्योधन बांधने, भूलोक अतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख, ये देख जगत का आदि सृजन, ये देख महाभारत कारण, मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहाँ इसमें तू है। अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पाताल देख, मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख। सब जन्म मुझे से पाते हैं फिर लौट मुझे में आते हैं, जिह्वा से कटती ज्वाल सघन, सांसों में पाता जन पावन, पड़ जाती मेरी दृष्टि जिधर, हंसने लगती है सृष्टि उधर, मैं जब ही मूंदता हूँ लोचन, छा जाता चारों ओर मरण। सुंदर लिखा है। बांध मुझे तो आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है, यदि मुझे बांधना चाहे मन पहले तो बांध अनंत गगन, सोने को साध ना सकता है वो मुझे बांध कब सकता है, सोने को साध ना सकता है वो मुझे बांध कब सकता है। हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल्य ना पहचाना, तो ले मैं भी अब चाहता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ, याचना नहीं अब रण होगा, जीवन जय या कि मरण होगा, टकराएंगे नक्षत्र निकर, बरसेगी भू पर वही प्रखर फण, शेषनाग का डोलेगा, विकराल काल मुख खोलेगा, दुर्योधन रण ऐसा होगा फिर कभी नहीं जैसा होगा, भाई पर भाई टूटेंगे, विस्मार बूंद से छूटेंगे, वायुश्रगाल सुख लूटेंगे, सौभाग्य मनुष्य के फूटेंगे, आखिर तू भूषाई होगा, हिंसा का परदाई हो,
थी सभासन। सब लोग डरे, चुप थे या थे बेहोश पड़े। केवल दो नर न गाते थे, धृतराष्ट्र और विदुर सुख पाते थे। करजोड़ खड़े प्रमुदित निर्भय दोनों पुकारते थे, जय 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 जय। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रणगर्जन घोर चले। सामने कण सकुचाया ऐसा, आ मिला चकित भरमाया ऐसा। हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ पर। भगवान श्री कृष्ण कर्ण को समझाएंगे। रथ चला परस्पर बात चली, शम दम की टेढ़ी घात चली। शीतल हो हरि ने कहा, हाय अब शेष नहीं कोई उपाय। हो विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विश्वयं कहाँ तक सहा नहीं। पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए बस उसे रण, केवल रण, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो, अकाम क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम। वो भी कौरव को भारी है, मती गई मूर्खी मारी। दुर्योधन को बोधु कैसे, इस रण को अवरोधु कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर शोणित की तप्तहार, भीतर विधवाओं की पुकार। निर्शन विष्णु बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं और क्या और करूं, शांति को छुपा किस ओर धरूं। सब रहा बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने तो शांति नहीं चल सकती है, समर अग्नि अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीव है। तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे। तू संग ना उसका छोड़ेगा, वो क्यों रण से मुख मोड़ेगा। ध्यान से, क्या घट ने घटना करा, तू प्रथा कुक्षिका प्रथम लाल। बंसूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। शरचाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर। माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर पा प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहाँ मान इतना मेरा। चल होकर संग अभी मेरे है, जहाँ 5 भ्रात तेरे। पिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मौज मनाएंगे। कुंती का ही तू अंतरय ज्येष्ठ, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे, हम तेरा अभिषेक करेंगे। आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे। पत्राण भीम पहनाएगा, धर्मदीप चवर डुलाएगा। पहरे पर प्रार्थ प्रवर होगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पानी खिलाएगी। आहा क्या दृश्य सुबह होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। खोई मड़ी को जब पाएगी, कुंती फूली ना समाएगी। रण अनायास रुक जाएगा, गुरु राज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई ना कहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। गुरु राज्य समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ। यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे। कौरव को तेज रण रोक सके, भूखा हर भावी शोक सके। सुन सुन कर अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ। फिर कहा, बड़ी ये माया है जो कुछ आपने बतलाया है। दिन मणि से सुनकर वही कथा मैं भोग चुका हूँ ग्लानि व्यथा। जब ध्यान जन का धरता हूँ, उन्मन ये सोचा करता हूँ, कैसी होगी वो माँ कराल निज स्तन से जो शिशु को निकाल धाराओं में धर आती है अथवा जीवित दफनाती है। सेवती मांस दस्तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको। जीवन कांच खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है। आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वो नारी नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रही है, इस पर नादिक कुछ भी कही। सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जनन, वो नहीं नारी कुल पाती थी। सर्पिणी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका प्रिय था, सुत से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके मेरा कुलवंश छिपा करके दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पय भी ना पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वो तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भाव मुझ पर तनी रही। कन्या वो रही अपरिणिता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से हीन दीन, राजाओं के सम्मुख मरी। जब रोज अनादर पाता था, कह शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था। सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा। छिप कर भी तो सुधी ले न सकी, छाया आंचल की दे न सकी। 5 तने फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब बुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुख के धन गाम गवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर। नारियां सदृढ़ हो जाती हैं, बिछुड़े को गले लगाती हैं। कुंती जिस भय से भरी रही, तज तुझे दूर खड़ी रही। वो पाप अभी भी है मुझ में, वो शाप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वो डर जाएगा, कुंती को काट ना खाएगा।
सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय। ये अभिनंदन नूतन क्या है केशव, ये परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के काम। पर ऐसा भी था एक समय जब ये समाज निष्ठुर निर्दय किंचित न स्नेह दर्शाता था, विष व्यंग्य सदा बरसाता था। उस समय स्मोक लगा करके, अंचल के तले छिपा करके, चुंबन से कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी। राधा को छोड़ भजू किसको, जननी है वही तजू जिसको। हे कृष्ण जरा ये भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका स्नेह पा बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, नृपता दे महिमावन किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रोध देख, जब भीतर टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रोध देख, भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। ध्यान से कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते जिसे असल जीवन देने आया वो दुर्योधन, वो नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों पर मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या ना किया उसने, मुझको नव जन्म दिया उसने। है रणी कर्ण का रोम रोम, जानते सत्य ये सूर्य सोम, तन मन धन दुर्योधन का है, ये जीवन दुर्योधन का। सुरपुर से भी मुख छोड़ूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव मैं उसे ना छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासम। पर मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयश उससे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कृतघ्न कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, जिसको होगा इसका प्रत्यय। संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में वो यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, ये कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही ना सहूंगा विषम डंक, अर्जुन को भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कही, अर्जुन ने अद्भुत नीति कही। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई ना कहे भी चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान मेरे होंगे मिट्टी समा, लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे आर्य, कुंती के मुख से कृपाचार्य, सुन वही हुए लज्जित होते, हमें क्यों रण से सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पाता नहीं किस और चली। ये बीच नदी की धारा है, सूझता ना कुल किनारा है। ले भी लील भरे ये धार, मुझे लौटना नहीं स्वीकार। मुझे धर्म अधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके सर उठा चलो कुछ तन कर। इस झूठ मूठ में रस क्या है, केशव की सुयश क्या है। सर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस पीका। अपना ना नाम जो ले सकते, परिचय ना तेज से दे सकते, ऐसे भी कुछ नर होते हैं जो कुल को खाते और खोते हैं।